चलिए आज हम बनाएंगे टेस्टी और हेल्दी नमकीन पोहे से घर में। नमकीन बनाने के लिए मैंने गैस पे कढ़ाई रख दी। कढ़ाई गर्म हो गई, उसमें तेल डाल दिया। तेल गर्म हो गया, उसमें मूंगफली दाने डाल दिए हैं, अच्छे से भून लिए हैं। उसके बाद मैं इसमें पापड़ भूनूंगी। स्टेप टू स्टेप कई चीज़ें मैंने डाली हैं, आप लोग देखते रहिएगा और पूरा वीडियो देखिएगा। उसके बाद हम इसमें पोहा डालेंगे, पोहा भूनेंगे। बहुत कम तेल में भूनेंगे, आप चाहें तो ज़्यादा तेल डाल के पोहे को छान भी सकती हैं, लेकिन ऐसे कम तेल में डाल के धीमी आंच पे भूनेंगी तो पोहा बहुत अच्छा भून जाता है। उसके बाद मैं इसे कॉर्नफ्लेक्स डाल दूँगी, कॉर्नफ्लेक्स डाल करके इसको भी भूनूँगी। लगभग 3 से 4 मिनट तक भूनूँगी, उसके बाद और भी चीज़ें डालूँगी।